ये खुरपा लेक है। डर बहुत लग रहा है। लाइफ फिनिश। ये खुरपा लेक है, ये देख सकते हैं आप, और इसे मैजिकल लेक ही बोलते हैं। और ये मौसम के हिसाब से अपना कलर चेंज कर देता है। तो यहाँ पर कोई बोटिंग नहीं होती है, कुछ है इसके अंदर ऐसा। और ये नेचुरल लेक है, अपना बना हुआ लेक है। तो इसमें आप देख सकते हैं कहीं से भी पानी आने जाने की कोई भी वो नहीं है कि यहाँ कहीं से पानी आए। और इसके अंदर बोटिंग इसलिए नहीं होती क्योंकि इसके अंदर भंवर आ जाता है। तो भंवर आने से वो अंदर चले जाता है, तो इसलिए बोटिंग नहीं होती इसके अंदर, ना कोई जाता है। तो यहाँ पूरे में वो बंद लगा रखा है। तो जब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, कमेंट मार दो, और जो करना है कर लो। हम लोग घूमते रहेंगे, व्लॉग बनाते रहेंगे एक से बढ़कर एक, और आपको चीज़ें दिखाता रहूँगा। मैं एक से एक ज़बरदस्त चीज़ें दिखाता रहूँगा। आपको दिखाता हूँ, वो देख सकते हैं आप जी। वाह, बस मुझसे वाव निकलेगा। नीचे मौसम काला हो रहा है और ऊपर धूप आ रही है, जिसकी वजह से ये मौसम यहाँ अलग दिख रहा है और नीचे ब्लैक दिख रहा है। आप देख सकते हैं ये ब्लैक दिख रहा है। ये भैरव देवता का मंदिर आप देख सकते हैं, भैरव बाबा का। और ये मनसा देवी माता का मंदिर है। ये जो आप मूर्ति देख रहे हैं इसके अंदर, इतनी बड़ी मूर्ति देख सकते हैं। ये नेचुरली अपने आप निकली है, कुछ मान्यता होगी कुछ हो, तो ये अपने आप ही निकली है। यह है शंकर जी की गुफा। ये शंकर जी की गुफा है। तो शंकर जी की गुफा आप देख सकते हैं, और वो छोटी सी गुफा है, उसके अंदर शायद चूहे हुए रहते हैं। तो मैं अगर थोड़ी सी बड़ी हुई तो मैं जरूर घुसता अंदर। तो ये मान्यता बहुत है मनसा देवी की, और ये अपने आप निकली थी। तो उसके बाद यहाँ पर मंदिर बना दिया गया है। और चलते हैं। ये वाले कौन है भैया? अब हम जा रहे हैं घोड़सवारी करने। घोड़सवारी करेंगे चल कभी। ठीक है, ब्लॉग चालू हो गया। तो पहली बार चल रहे हैं, डर बहुत लग रहा है। ये है लैंड एंड। तो आ चुके हम लोग। ये पहला स्टॉप है घोड़े से, फर्स्ट टाइम राइडिंग करी थी, और ऐसा थोड़ा मज़ा सा आ रहा था। लगाम को थोड़ा पकड़ना पड़ता, टाइट ढीला, थोड़ा ध्यान देना पड़ता। अगर ऊपर नीचे होगी तो घोड़ा बिदक जाएगा। सच में लैंड एंड है। तो पूरा वाइट यहाँ पे जन्नत है। लैंड एंड मीन्स लाइफ फिनिश।